फोन में ऐसा क्या देख लिया तुमने? नहीं ऐसा कुछ नहीं है। रुस्तम, वो अभी ना भाई का मैसेज आया है, बोल रहे थे कि मम्मी की बहुत ज्यादा तबीयत खराब है। अच्छा, मम्मी जी की तबीयत खराब है तो ठीक है, मैं भी चलता हूँ, साथ में चलते हैं हम। अरे नहीं नहीं, आप क्या करेंगे जाकर, आप घर में आराम करिए ना, मैं माँ से मिल लूंगी। ठीक है, जैसा तुम्हें सही लगे। ठीक रुक जाओ बेटा, वीडियो को ऊपर मत करो, इसे तुम अपने कोमल हाथों से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना मेरे। ठीक है। ओह, आ गई आप। काफी इंतजार कराया वैसे आपने। प्लीज प्लीज, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे मुझे ब्लैकमेल मत करो प्लीज। चल ठीक है, नहीं करता तुझे ब्लैकमेल। तू मेरे साथ चल, और बाकी तुझे पता ही है। नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी तुम्हारे साथ। ठीक है, मत चल। ये फोटोज अब तेरे हस्बैंड के पास जाएंगे। फोटो भेजेगा? भेज फोटो, भेज फोटो। पता है तुम जैसे लड़कों की प्रॉब्लम क्या है? तुम जैसे लड़कों से ना लड़कियां प्यार कर बैठती है, उसके बाद तुम शादी के लिए मना कर देते हो। जब लड़कियां कहीं और शादी करके वो अपनी लाइफ में खुश रहती हैं तो तुम्हें उनकी खुशी नहीं देखी जाती, फिर उसके बाद ब्लैकमेल करते हो। अबे ओ, तुझे पता भी है मैं कौन हूँ? कौन है तू? वो जो तूने मैसेज किए थे ना, उसके स्क्रीनशॉट लेके मैंने रख लिया है। रुस्तम, ये मेरा एक्स है, ये मुझे ब्लैकमेल कर रहा है, ये बोल रहा था कि ये मेरी फोटोज वायरल कर देगा। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। अच्छा तुम टेंशन मत लो, मैं देखता हूँ इसे। ठीक है भाई, मैं डिलीट कर दूंगा फोटोज। फोन दे अपना, फोन दे अपना। ये ले, और आज के बाद किसी को ब्लैकमेल करने से पहले ना 100 बार सोच लियो। चल निकल।